ये लड़की अपनी खूबसूरती का इस्तेमाल करके नदी के देवता को बाहर निकालने की कोशिश करती है, लेकिन तभी अचानक पानी से एक डरावना मॉन्स्टर बाहर आ जाता है। लड़की को अकेला देखकर वो मॉन्स्टर उसके करीब आने लगता है, लेकिन तभी एक केकड़ा चुपचाप से मॉन्स्टर के कंधे पर चढ़कर उसके कान में कुछ फुसफुसा देता है, जिसके कारण ये मॉन्स्टर गुस्सा होकर वहां से जाने लगता है। दरअसल इस लड़की के शरीर से बदबू आ रही होती है, इसलिए मॉन्स्टर मुड़कर वापस जाने लगता है, लेकिन तभी लड़की गुस्से में मॉन्स्टर को कुछ बोल देती है, जिससे सुनकर वो लड़की के पैर को पकड़ लेता है और उस पर हमला कर देता है। लेकिन किस्मत से लड़की के दोस्त समय रहते वहां पर आकर उसे बचा लेते हैं। दरअसल ये मॉन्स्टर ही नदी का देवता है जिसे ये लोग ढूंढ रहे थे। ये सभी लोग नदी के देवता से किसी तरह की मदद मांगते हैं, लेकिन वो लड़की के धोखे के कारण उनकी मदद करने से मना कर देता है। तभी एक बूढ़ी औरत नदी के देवता को मामू बनाने के लिए एक तरकीब आजमाती है। वो एक सड़ा हुआ सेब निकालती है और उस पर एक नीले रंग का लिक्विड गिरा देती है, जिससे वो सड़ा हुआ सेब जादुई रूप से ताजा हो जाता है। उस सेब को खाते ही ये बूढ़ी औरत एक खूबसूरत महिला में बदल जाती है। अब जैसे ही वो लहराते हुए मॉन्स्टर के सामने जाती है तो अचानक वो केकड़ा फिर से फुसफुसाने के लिए उसके कंधे पर आ जाता है, लेकिन इतनी सुंदर महिला को सामने देखकर ये ठरकी मॉन्स्टर फौरन केकड़े को पानी में फेंक देता है और इन लोगों की मदद करने के लिए ये लड़की